तो यार कैसे हो? अरे यार, जब मैं फेसबुक ओपन करता हूँ, फेसबुक के स्टोरी सेक्शन पे मुझे दो चीज हमेशा दिखाई देती, एक दिन भी मिस नहीं हुआ है कि पबजी लवर और फ्री फायर लवर। तो उन सब भाई को दिखाने के लिए और बनाने के लिए मैं एक अच्छे और इजी स्टेप्स के साथ AK-47 राइफल बनाया है। तो आप देख सकते हो AK-47 राइफल। तो कैसे आप बहुत ही इजीली बना सकते हैं दोस्तों। ये AWM से भी ज़्यादा इजी है, तो आप भी बना सकते हैं। तो कैसे आप बना सकते हैं, इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखना। और हमारे इस चैनल पे अगर आप नए हो तो जल्दी से यह चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सबसे बटन वीडियो के ठीक नीचे है लाल कलर के, उसको दबाना होगा और घंटे अगर के बेल आइकन आएगा उसका भी दबाना होगा, ताकि मैं जब वीडियो डाल दूँ सबसे पहले आपके पास पहुँच जाएगा। और यार, अगर आप पबजी वाले हो तो नीचे कमेंट करो कि मैं पबजी वाले हूँ, और अगर आप फ्री फायर वाले हो तो लाइक करो। तो देखूंगा कौन जीतने वाला है, लाइक और कमेंट।